तो गाइस, क्या अपने वीडियो पे साउंड क्वालिटी को इको लगाना चाहते हो? तो दोस्तों, इको लगाने से आपको इस टाइप से सुनाएगा। तो फ्रेंड कैसे हो सब? आई होप सब खैरियत है, बेटर होंगे। तो दोस्तों आज फिर से एक न्यू डबल डायमंड वेबसाइट। तो फ्रेंड, अपने वीडियो क्वालिटी को और भी बेहतरीन करने के लिए अपने सही वीडियो पर क्लिक किया है। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले अपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो अभी सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। तो दोस्तों चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, मैं ये प्रोसेस काइनमास्टर पे यूज़ करने वाला हूँ। तो दोस्तों, आप अगर काइनमास्टर अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा और एंड स्क्रीन पे भी मिल जाएगा। तो दोस्तों वहाँ पे जाकर आप डाउनलोड कर सकते हो विदाउट वाटरमार्क का। तो फ्रेंड चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, मैं इस प्रोजेक्ट पर जाएंगे। प्रोजेक्ट पर जाने के बाद यहाँ पर रेशियो पर टैप करेंगे। रेशियो पर टैप करके 16:9 पर टैप करेंगे। देन गाइस, मैं एक वीडियो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो फ्रेंड, मैंने इस वीडियो को सिलेक्ट कर लिया ताकि इस वीडियो का जो साउंड क्वालिटी है उसमें हम इको डालने वाला है। तो दोस्तों, इसके लिए हम इस पर टैप करेंगे, इस वीडियो लेयर पर। देन गाइस, आप यहाँ पर जाइए। देन इसको स्क्रॉल कर ऊपर जाना होगा। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको मिलेगा एक्सट्रैक्ट ऑडियो, इस पर टैप करेंगे फ्रेंड। देन गाइस, हमारा जो इस वीडियो का ऑडियो है वो अलग से आ जाएगा नीचे में। देन गाइस, इस ऑडियो पे हम टैप करेंगे, इस ऑडियो पर टैप करेंगे। देन दोस्तों, आप यहाँ पर जो रिवर्ब देख रहा है इस पर टैप करेंगे। इस पर टैप करने के बाद दोस्तों, आपका जो इको इफेक्ट होने वाला है वो काफ़ी सारा ऑप्शन है। दोस्तों, आप जो इको इफेक्ट लगाना चाहते हो वो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको सुना के दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, बेटर होंगे। तो दोस्तों आज फिर से एक न्यू डबल डायमंड वेबसाइट आपके बारे में आपको जानकारी। तो फ्रेंड, आपने सुन लिया और दिखाएंगे दोस्तों। तो फ्रेंड, आप यहाँ पर देख रहे हैं इको रूम, इस पर टैप करेंगे तो आपका वीडियो का जो ऑडियो है वो सुनने में आपको इस टाइप सा लगेगा। दोस्तों, आप सुनिए। वेबसाइट आपके बारे में आपको जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। सो लेट्स स्टार्ट। तो दोस्तों, हम सबसे पहले तो फ्रेंड, यहाँ पर सभी आपको इको में मिलेगा। दोस्तों, आप यहाँ पर देखिए स्प्रिंग रिवर्ब, स्टूडियो जैसा, हल डेली, इस टाइप का सभी आपको यहाँ पर इको इफेक्ट मिलने वाला है। दोस्तों, सब आप खुद से ट्राई करके आपका जो पसंद आएगा आप वहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिए। तो दोस्तों, यहाँ पर जो मैंने इको रूम लगाया है, तो दोस्तों आपको सुनने में अच्छा लगा या नहीं लगा तो ज़रूर बोलना कमेंट कर। तो दोस्तों चलो चलाकर सुनाते हैं और सुनने में कैसा लग रहा है आप देखिए खुद। तो दोस्तों चलो वीडियो को शुरू तो हेलो फ्रेंड, कैसे हो सब? आई होप सब खैरियत है, बेटर होंगे। तो दोस्तों आज फिर से एक न्यू डबल डायमंड वेबसाइट आपके बारे में आपको जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब। तो दोस्तों वहाँ टाइप से अगर आप अपने वीडियो पे इको इफेक्ट लगाकर वीडियो को अगर आप अपलोड करोगे तो यूट्यूब पे, तो दोस्तों वीडियो पे ऑटोमेटिकली वीडियो का साउंड क्वालिटी और भी बेटर होंगे, ऑटोमेटिकली आपका व्यूअर्स बढ़ेंगे। दोस्तों, तो फ्रेंड, आज का वीडियो इतना ही था। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।